सरकार ने बच्चों में खांसी की दवाओं को लेकर जारी की एडवाइजरी। एडवाइजरी क्यों जरूरी है? भारत सरकार ने यह एडवाइजरी इसलिए जारी की क्योंकि हाल के वर्षों में कई देशों में बच्चों की मौत और गंभीर बीमारियों के मामले सामने आए हैं जो सीधे तौर पर खांसी के सिरप से जुड़े पाए गए हैं। उदाहरण के लिए 2022 में अफ्रीका के गंबिया देश में 60 से अधिक बच्चों की मौत हो गई थी। इसी तरह उज्बेकिस्तान और कैमरून जैसे देशों में भी खांसी के सिरप के कारण बच्चों की तबीयत बिगड़ने और मौत की खबरें आई। इन घटनाओं ने दुनिया भर की स्वास्थ्य एजेंसियों का ध्यान खींचा और अब भारत सरकार भी सतर्क हो गई है। खांसी के सिरप से क्या खतरे हैं? खांसी की दवाइयों में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो बच्चों के लिए नुकसानदायक हो सकते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, कोडीन और कुछ सिरप अल्कोहल बेस्ड होते हैं। वयस्क इन दवाइयों को आसानी से सहन कर लेते हैं, लेकिन बच्चों का लीवर और किडनी पूरी तरह विकसित नहीं होते, इसलिए उनके शरीर पर इसका विषैला असर जल्दी दिखता है। इसके दुष्प्रभाव में लगातार नींद आना, उल्टी होना, सांस लेने में दिक्कत, दौरे आना और गंभीर मामलों में मौत तक हो सकती है। यानी राहत देने वाली दवा बच्चों के लिए जानलेवा भी साबित हो सकती है। WHO और भारत सरकार की भूमिका। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने पहले ही चेतावनी जारी की थी कि बच्चों के लिए बनी कुछ सिरप सुरक्षित नहीं है। चूंकि भारत दुनिया का सबसे बड़ा दवा निर्माता देश है, यहाँ से बनी दवाइयाँ पूरे दुनिया में भेजी जाती हैं। इसलिए भारत सरकार ने सभी दवा कंपनियों को आदेश दिया कि वे बच्चों की खांसी की दवा बनाते समय अंतर्राष्ट्रीय मानकों का पालन करें। अगर किसी दवा में समस्या है तो उसे तुरंत मार्केट से हटा दिया जाए। इसके अलावा डॉक्टर्स को भी सलाह दी गई कि 6 साल के छोटे बच्चों को बिना विशेषज्ञ की सलाह के खांसी की दवा न दी जाए। बच्चों में खांसी का सही इलाज क्या है? ज्यादातर मामलों में बच्चों की खांसी वायरल होती है और यह अपने आप ठीक हो जाती है। डॉक्टर्स के अनुसार 90% बच्चों को खांसी के लिए दवा देने की आवश्यकता नहीं होती। ऐसे में माता पिता घरेलू उपाय अपना सकते हैं, जैसे बच्चों को ज्यादा पानी पिलाना, भाप देना, 1 साल के ऊपर बच्चों को शहद देना और कमरे में नमी बनाए रखना। अगर खांसी 2 हफ्ते से ज्यादा चलती है, तेज बुखार आता है या सांस लेने में कठिनाई होती है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। पेरेंट्स की आम गलतियां। अक्सर माता पिता खांसी की दवा को हल्के में लेते हैं। वे मेडिकल स्टोर से बिना प्रिकॉशन के सिरप खरीद लेते हैं या बड़े बच्चों की दवा छोटे बच्चों को दे देते हैं। कभी कभी वे जल्दी असर के लिए ज्यादा डोज भी दे देते हैं। ये सभी गलतियां खतरनाक हो सकती हैं, क्योंकि बच्चों के शरीर को दवा की सही मात्रा और उम्र वजन के अनुसार ही दी जानी चाहिए। जरा सी लापरवाही बच्चे की जान ले सकती है। सरकार की यह एडवाइजरी माता पिता और डॉक्टर्स के लिए एक चेतावनी है कि बच्चों को खांसी की दवा बिना सोचे समझे ना दी जाए। इसका मुख्य संदेश यही है कि छोटे बच्चों को खांसी की सिरप केवल डॉक्टर की सलाह पर ही दी जानी चाहिए। घर पर प्राकृतिक और सुरक्षित उपाय अपनाएं और किसी भी समस्या में विशेषज्ञ की मदद लें। बच्चों की सेहत के साथ प्रयोग करना बेहद खतरनाक हो सकता है।